विश्व ट्वेंटी फोर न्यूज हरपल आपके साथ विश्व ट्वेंटी फोर न्यूज मध्ये आपले स्वागत सोलापूर एम आय एम जल्लोष एम आय एम ने राज्यात ट्रेलर दाखवला महाराष्ट्र राज्यात संपूर्ण पिक्चर दाखवू फारुख शाब्दी तेलंगाणा राज्यातील विजयाचा सोलापुरात एम आय एम साजरा केला जल्लोष तीन राज्यात भाजपचा विजय हे चिंता करण्यासारखं फारुख शाब्दी तेलंगणा मध्य प्रदेश राजस्थान आणि छत्तीसगड राज्याच्या निवडणूक निकालांचे पडसाद देश देशभरात दिसू लागले आहेत लोकसभा निवडणुका होण्याअगोदर भाजपने लिटमस टेस्ट करून दाखवत तीन राज्यात एखादी सत्ता घेतली आहे तेलंगणा राज्यात एमआयएमने सात जागांवर विजय झाल्याचा आनंद सोलापुरात एमआयएम पक्षाच्या वतीने साजरा करण्यात आला रविवारी सायंकाळी सात वाजण्याच्या सुमारास किळवाई चौक येथे हा विजय जल्लोष साजरा करण्यात आला नसीम खलिफा वाहेदा भंडाले अजहर हुंडेकरी कोमारू सय्यद मोहसीन मैंदरगीकर राजा बागवान सलमा सय्यद अनिसा डोका इक्बाल पठाण जुबेर शेख अलिशेर पटेल नसीमा कुरेश शुएब चौधरी अजहर कोरबू याकूब शेख मुन्ना शेख सत्तार पैलवान जहीर सय्यद आदी पदाधिकाऱ्यांनी व कार्यकर्त्यांनी फटाके उडवून एकमेकांच्या तोंडात गोड लाडू भरून एमआयएमचा विजयोत्सव साजरा केला तेलंगणा राज्याप्रमाणे आगामी काळात महाराष्ट्र राज्यात आणि सोलापूरात एम आय एम पक्ष मोठा विजय प्राप्त करेल असा विश्वास फारुख शाब्दी यांनी व्यक्त केलाय ट्रेलर दाखवला आहे महाराष्ट्र राज्यात संपूर्ण पिक्चर दाखवणार असा विश्वास सोलापूर शहर आणि जिल्ह्याचे प्रमुख फारुख शाब्दी यांनी व्यक्त केला आहे मात्र तीन राज्यात भाजपने सत्ता प्राप्त केली आहे हे चिंता करण्यासारखं आहे कारण भाजप जातीयवादाला खतपाणी घालणारा पक्ष आहे काँग्रेस असो किंवा इतर कोणताही पक्ष असो सर्वजण भाजपला रोखण्याचा प्रयत्न करत आहेत त्यामुळे जनतेने चिंता करावी असंही फारुख शाब्दे यांनी भीती व्यक्त केली तेलंगणा राज्यात एम आय एम पक्षाचे नऊ उमेदवार उभे राहिले होते त्यामधील सात उमेदवारांनी मोठ्या मताधिक्याने विजय प्राप्त केलाय तेलंगणामध्ये एम आय एम चा फक्त ट्रेलर झाला आहे महाराष्ट्र राज्यात संपूर्ण पिक्चर दाखवू असे फारुख शाब्दे यांनी विरोधकांना टोला लगावलाय आस्ता गायत एम वर आरोप केला जात होता ज्या राज्यात एमआयएमचे चे उमेदवार निवडणूक लढवतात त्या ठिकाणी भाजपचाच विजय होतो आजच्या निकालावरून असे स्पष्ट झाले आहे मध्य प्रदेश छत्तीसगड राजस्थान येथे एम आय एमने उमेदवार दिला नव्हता तरी देखील भाजपचा विजय झाला तेलंगणा राज्यात एम आय एम पूर्ण ताकदीने लढली त्या ठिकाणी मात्र काँग्रेसची सत्ता स्थापन झाली कधी ईव्हीएम कधी एमआयएमवर आरोप करणे काँग्रेसने सोडावे आणि भाजपला कसे रोखता येईल हे बघावे असा सल्ला फारुख शाब्दी यांनी दिला आहे विश्व ट्वेंटी फोर न्यूज साठी प्रतिनिधी दाऊद भाऊ मुल्ला तेलंगाना में तो, तेलंगाना गई थी चार दिन उधर हर प्रचार में हर टाइम पर ऐसा लग रहा था कि एम आई में जाने वाली है चाहे कौन कुछ भी करें दे जा हमारा पर्चा है इन शाह जरूर ले रहे रहेगा हर एम आई एम पार्टी बंदे हर एम आई एम पार्टी का बंदा शेयर है बस जीतने की देख पार्टी ने आप प्रचार में क्या प्रमुख ज रखे क्या मुद्दे रखे वह हर काम चालू है ऐसा नहीं बोलकर नहीं कि ऐसा जीतना चाहे जीतने के बाद ही हम काम करेंगे ऐसा नहीं है उधर कांग्रेस के लोग आकर अगर वोट मांग रहे तो उधर उनको उधर से हकाल रहे थे ये हमारे सामने की बात है बीजेपी के लोग आ रहे थे तो उनको उधर से हकाल रहे थे क्योंकि उधर की एम पार्टी को, को कोई भी नहीं हिला सकता और इनशाला सोलापुर में भी यह हाल होगा कितने उम्मीदवार नौ उम्मीदवार ठहरे थे उसमें से सात उम्मीदवार जीत कर आएंगे भाई एक जल्लोष साजरा है तेलंगाना मतलब विजय जल्लोष साजरा भविष्य सोलापुर महाराष्ट्र योजना देखिए भविष्य तो मैं नहीं बता सकता क्योंकि मैं ज्योतिष नहीं हूँ लेकिन मैं तमाम लोगों को ये आश्वस्त करना चाहता हूँ कि जो आज रिजल्ट तेलंगाना में एमएम पार्टी के आए हैं मैं ये बोलना चाहूंगा ये तो सिर्फ एक ट्रेलर था महाराष्ट्र में अभी पिक्चर बाकी है और वो पिक्चर सुपर हिट होने वाली है तो तेलंगाना मतलब निकाल महाराष्ट्र में तो ये फर्क तेलंगाना से नहीं देखिए तेलंगाना का निकाल ही नहीं पूरे जो आज चार राज्यों के इलेक्शन थे उसका जो निकाल आया वो चिंताजनक है मैं ये समझूंगा कि चिंता का विषय है क्योंकि चार में से तीन स्टेट में बीजेपी ने एक कंप्लीट स्वीप ऑफ की है वन साइड सत्ता उनको मिली है और तेलंगाना में कांग्रेस को जो सत्ता मिली है वो करीब करीब मतलब जो भी नजदीक से मिली है उनको इतनी थंपिंग विक्ट्री नहीं है तो ये एक चिंता का विषय है क्योंकि कांग्रेस के साथ साथ हम लोग की भी यही मांगे हम लोग भी यही चाहते हैं कि, कि किसी भी तरीके से भाजपा को रोका जाए जो आज तुष्टिकरण की राजनीति कर रही है नफरत फैलाने की राजनीति कर रही है तो मैं ये चाहूंगा कि लोग ये समझे और इसको चिंता का विषय समझे और आने वाले इलेक्शन में सोच समझ के मतदान करें क्या बढ़ता है तुम्हारा तीन में नहीं दे नहीं देखिए आपने बहुत अच्छा सवाल किए कि मैं तो ऊपर वाले का शुक्रिया अदा करना चाहूंगा कि एक राज्य में कम से कम कांग्रेस की सत्ता बन गई अदरवाइज ये ईवीएम घोटाले के ईवीएम के ऊपर इसका वो करते मेरी यही मांग है स्टार्ट से कि जैसे कि लोग बोलते हैं आई एम का इलेक्शन लड़ती है तो बीजेपी बी को फायदा होता है मध्य प्रदेश में कहाँ एम एम थी राजस्थान में कहाँ एम आई एम थी छत्तीसगढ़ में कहाँ एम आई एम थी लेकिन वहाँ पर कांग्रेस को एकदम करारी हार मिली है और बीजेपी जीत गई है सिर्फ और वही राज्य में जहाँ पर एम आई एम ने अपनी ताकत से लड़ी वहाँ पर कांग्रेस को जीत हासिल हुई है तो ये ये कांग्रेस को चिंता करना चाहिए कि और उनकी जो हार की वजह ये ये नहीं कि ईवीएम पर कभी ठीकरा फोड़ दिए कभी एम के लोगों पर ठीकरा फोड़ दिए इसके बजाय ये लोग चिंता करें कि हम लोग उनके हारने की वजह क्या है उसका एनालाइज करें तो मैं समझता हूँ कि आने वाले इलेक्शन में शायद उनकी जीत सोलापुर एम कसी वाटसल करना होता कारण तेलंगाना एक टेस्ट समोर सोलापुर कश मोर्चा ताकत कसी लौटाना आपको सोलापुर में एम आई एम ब्रेक फेल हो गई है अब किसी के रुकाए से रुकने वाली नहीं है और आने वाले 2024 का रिजल्ट आज ही आपको बताता हूँ अगर इनशाला अल्लाह चाहेगा तो सोलापुर में हेमाम का खाता खुलेगा सर इनशाला राज्यातील महत्वाच्या आणि आपल्या भागातील ताज्या बातम्या पाहण्यासाठी आजच आमच्या विश्व 24 फोर न्यूज चॅनलला यूट्यूबवर सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन प्रेस करा